Yesterday we were talking about that graph. This was question A2, A1, A1. A1 question का graph दिया था आपको plot करने के लिए. तो the shape of the graph is like this. Which graph is this? Distance and position time graph. Distance time graph. So the graph comes out to be like this. What will you infer about the acceleration from here? First of all, let's talk about the velocity. Velocity is uniform or non-uniform? If position time graph is not a straight line, will the velocity be uniform or non-uniform? Non-uniform. Velocity is non-uniform. So if velocity is changing, will it have acceleration or not? Yes, it will have acceleration. So what do you comment? कि एक्सेलेशन इज नॉट कॉन्स्टेंट, वो तो हमें पता है एक्सेलेशन इज नॉट कॉन्स्टेंट बिकॉज वेलोसिटी इज नॉट कॉन्स्टेंट. व्हाट अबाउट वेदर इट इज एक्सेल, क्या पूछा हुआ, यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म? एक्सेलेशन इज इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग पूछा हुआ. हाँ, एक्सेलेशन वी आर टॉकिंग अबाउट वेदर एक्सेलेशन इज इंक्रीजिंग, डिक्रीजिंग, जीरो और कॉन्स्टेंट. So acceleration is increasing. It is not zero because velocity is changing. Acceleration will be there. It won't be constant क्योंकि अगर velocity ही आपकी non-uniform है, acceleration भी आपकी uniform नहीं होगी. और ये increase हो रही है, decrease नहीं हो रही है, increase हो. तो आपका answer आएगा increasing. That you get to know from the shape of the graph. Which question else I had given? और कोई दिया था कि होगी भी complete? So was it complete? Exercise is over now. So our syllabus is over. These two chapters will be there in your paper. Please note down. The syllabus for your PT2 will be motion and force. These two chapters and all the MCQs will be there in the paper. Pattern of the paper will be all MCQs. But it doesn't mean that the MCQs will be simple. Four options are given. You have to mark one option, whether it is right or wrong. No, complicated MCQs will also be there. MCQs with more than one option correct can also be there. Assertion and reason type question will be there that are quite difficult to do. होते वो objective ही हैं, but आपके जो assertion reasoning type question, match the column type questions. Will be there, ठीक है? Case study type questions will be there. So this will be the pattern of your paper, and you will be told about the exact distribution also. Physics कितने marks की है, chemistry कितनी, bio कितनी है? When we will get CBSE sample papers for class 10, in a day or two we are going to get. So बिल्कुल same pattern 9th में भी follow होगा, right? Same pattern we would be following. Is that clear? Right? So syllabus is clear to you, PT2 का syllabus. और अब आपके जो next test होने वाले हैं, we will be adding those types of question. Assertion, reason, case study, हम वैसे ही question आपको test में भी देंगे. So that you do practice now. Right? And students, I gave you one work, also one more work. As your chapter is over now, you have to draw concept map of these two chapters in your copy. प्लीज नोट इट डाउन. आपने जैसे ही आपकी एक्सरसाइज खत्म होगी, कॉन्सेप्ट मैप इन वन पेज, एक पेज का होना चाहिए कॉन्सेप्ट मैप. एंड आई विल बी अप्रिशिएटिंग द बेस्ट कॉन्सेप्ट मैप. जिस बच्चे का कॉन्सेप्ट मैप ओरिजिनल होगा, मीन्स इट वॉन्ट बी कॉपीड फ्रॉम द नेट और फ्रॉम एनी बुक, ओरिजिनल जो खुद बनाएगा. आपको पता है चैप्टर में क्या था? So now you can just draw concept map on your own. एक बच्चे का जिसका concept map best होगा, I'll be appreciating that student. ठीक है? And that will add credit to internal assessment. Fine? तो अब आपको clear है ये चीज? दोनों chapters का one page का concept map बना लीजिए. Motion का एक, force का एक. और जो भी चैप्टर हम आगे फ्यूचर में कवर करेंगे, यू हैव टू ड्रॉ ऑलवेज, 10th में भी ऐसे ही फॉलो होगा, यू हैव टू ड्रॉ कॉन्सेप्ट मैप ऑफ द चैप्टर.
okay, clear, and I see your creativity. कि what kind of creativity? I don't say कि इसको color करो, इस पे paper cut करके लगा, ऐसा कुछ नहीं मैं कह रही हूँ. But the way of drawing it should be unique. Okay, fine. Case study का मतलब क्या होता है? कि you will present a situation. कि वो ऐसे इस क्लास में था या वो सो रहा था, उसको रात को ड्रीम आया कि ऐसे हुआ, मतलब कोई स्टोरी की फॉर्म में, फिर उसमें क्वेश्चन पूछोगे, उसमें से फिर आप क्वेश्चन पूछो. कोई और भी स्टोरी हो सकती है, लाइक फ्रिक्शन पे आई शेयर वन स्टोरी विद यू, वन केस स्टडी विद यू, कि एक बॉय था, वो अपने रिलेटिव के घर से आ रहा था, ऑन द वे ही वॉज कॉट इन स्टॉर्मी वेदर, तो उसको साइकिल चलाना बहुत डिफिकल्ट हो रहा था. तो क्या, किस लिए उसको डिफिकल्ट हो रहा था साइकिल चलाना? फ्रिक्शन की वजह से, फ्रिक्शन ऑफ एयर, बिकॉज एयर वॉज ब्लोइंग इन द ऑपोजिट डायरेक्शन, तो फ्रिक्शन ऑफ एयर की वजह से एक तो उसका साइकिल चलाना डिफिकल्ट हो रहा था. और उसमें हम क्वेश्चन ऐड कर सकते हैं, व्हाट वॉज द डायरेक्शन ऑफ फ्रिक्शन ऑन द फ्रंट व्हील एंड बैक व्हील, क्या डायरेक्शन थी? अगर उसमें लार्ज बाईसाइकिल ब्रेक होती और स्मॉल बाईसाइकिल ब्रेक होती तो दोनों का इफेक्ट अलग अलग होता कि सेम होता, मतलब कुछ भी इससे रिलेटेड आप उसमें क्वेश्चंस फिर फर्दर पूछ सकते, ऐसे क्वेश्चन. क्योंकि अगर हम बुक्स देखेंगे ना, एक एक दो दो दिए होंगे हर चैप्टर, अगर आप ऐसे खुद सोचोगे तो वी विल हैव अ वैरायटी ऑफ नंबर ऑफ क्वेश्चंस वी विल बी हैव, ठीक है? और आप भी सोचना स्टार्ट करोगे, आपका ब्रेन डेवलप होगा, ठीक है? आप भी सोच पाओगे उस लेवल पे. अब फिर कोई भी क्वेश्चन आ जाएगा, यू विल बी एबल टू, एंड वी विल हैव सो मेनी क्वेश्चंस अवेलेबल, आई विल कलेक्ट फ्रॉम 9C आल्सो, तो वो सारे क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे क्लास. व्हाट दिस, ओके फाइन. तो मतलब किसी स्टोरी की फॉर्म में आप लिखोगे एक पैराग्राफ केस स्टडी में, उसमें से क्वेश्चन बन सकते हैं, फाइन. तो कौन कौन से टॉपिक्स हैं? यू हैव सो मेनी टॉपिक्स, इक्वेशन ऑफ मोशन है, ठीक है, कोई आप ग्राफ ऐड कर सकते हो अपनी तरफ से, उसमें से पूछ सकते हो एक फ्रीली फॉलिंग बॉडी का ग्राफ कैसा बनेगा, अगर उसका XT ग्राफ है तो VT ग्राफ कैसा बनेगा, लाइक दैट, उसका AT ग्राफ कैसा बनेगा, ठीक है? सो यू कैन हैव क्वेश्चंस ऑन ग्राफ, यू कैन टेक एनी डेटा फ्रॉम द नेट ऑल्सो, डेटा आप ले सकते हो, यू आर फ्री टू टेक एनी डेटा फ्रॉम द नेट. कोई बार ग्राफ का डेटा ले लीजिए, जैसे फ्रिक्शन ही है सपोज, कि फ्रिक्शन में हम फ्रिक्शन से क्या हो सकता है, फ्रिक्शन से हीट प्रोड्यूस होती है, फैक्ट्रीज में कई बार फायर सेट हो जाती है उससे, तो वो डाटा आप दे सकते हो कि फ्रिक्शन से आज तक कितनी फैक्ट्रीज में फायर सेट हुई और उससे कहीं पे कोई डैमेज हुआ, कोई जो लेबरर्स हैं उनकी लाइफ को कोई ऐसा लॉस हुआ, फैक्ट्रीज का कोई मॉनिटरी लॉस हुआ, ऐसा डाटा ले सकते हो. किस ईयर में कितना डाटा था, उस ग्राफ से फिर आप क्वेश्चन पूछ सकते हो, लाइक दैट, ठीक है? तो उससे आप और क्वेश्चन फर्दर पूछ सकते हो. इज दैट क्लियर स्टूडेंट्स? यू गॉट माई कॉन्सेप्ट नाउ? तो हर बच्चे ने दो केस स्टडी और दो MCQ रख लो, चलो असर्शन लीजिए, मतलब 4-4 क्वेश्चन हर बच्चा बनाएगा मंडे को, मंडे तक आपके पास टाइम मैंने दिया, ठीक है? यू विल हैव संडे इन बिटवीन, सो यू कैन थिंक अबाउट. मंडे को फिजिक्स ग्रुप में आप शेयर कर सकते हैं या हम क्लास में डिस्कस कर लेंगे, वेंसडे को हम क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है? वेंसडे तक टाइम है आपका, आज थर्सडे है, सो ऑलमोस्ट 1 वीक यू आर हैविंग. ओके, लास्ट वीक का टेस्ट है किसी के पास? लास्ट वीक का टेस्ट वो डिस्कस नहीं हुआ, दिस वीक यू डिडंट हैव एनी टेस्ट, बट लास्ट वीक का टेस्ट बहुत 9th D में सबसे ज्यादा एब्सेंटीज थे टेस्ट. तो आप सोचिए कि लास्ट कोई भी टेस्ट में से आपको कोई डाउट था तो पूछ सकते. यस स्टूडेंट्स, नाउ आवर चैप्टर इज ओवर, सो इफ यू हैव एनी डाउट्स यू कैन आस्क, पूछ लो कोई डाउट है तो, फिर मैं तो रिवीजन स्टार्ट करवा ही दूंगी, हम एक्स्ट्रा न्यूमेरिकल्स करेंगे, वी विल डू एक्स्ट्रा क्वेश्चंस आल्सो, ठीक है? करें फिर, चलिए लिखिए 1 question, इफ यू डोंट हैव एनी डाउट लेट अस मूव अहेड विद सम कंसेप्चुअल क्वेश्चन. तो एक क्वेश्चन वही जो मैं अभी डिस्कस कर रही थी, व्हेन देयर इज अ साइकिल मूविंग व्हाट इज द डायरेक्शन ऑफ फ्रिक्शन ऑन द फ्रंट व्हील एंड बैक व्हील, फ्रिक्शन की डायरेक्शन क्या होगी
ऑन फ्रंट व्हील एंड बैक व्हील. ठीक है, कौन बता सकते हैं व्हाट विल बी द डायरेक्शन ऑफ फ्रिक्शन ऑन फ्रंट एंड बैक व्हील? कौन बताएगा? ऑपोजिट तो होगी, दैट इज फॉर श्योर, बट क्या होगा? हाँ, किस पे? फ्रंट पे, बैकवर्ड? मैम बैकवर्ड डायरेक्शन. ऑन विच व्हील? करणवीर किस व्हील पे बैकवर्ड होगी? ऑन विच व्हील करणवीर? मैम यस. नव्या? फ्रंट व्हील. मैम फ्रंट व्हील पे बैकवर्ड होएगी और पीछे वाले व्हील पे आगे वाली जाएगी. उसका रीजन बताओगे? ये बैक व्हील पे क्यों फॉरवर्ड होगी फ्रिक्शन की डायरेक्शन? यू आर राइट, बट व्हाई? देखो, जो ये जो फ्रंट व्हील है वो तो फॉरवर्ड जा रहा है, आपको पता ही है. ठीक है, तो फ्रिक्शन इसके लिए ऑपोजिट होगा, बैकवर्ड होगा. बट व्हेन यू पैडल द साइकिल, तो एक्चुअली ये वाला व्हील मूव करता है, उससे फ्रंट व्हील कंट्रोल नहीं होता. फ्रंट व्हील का ऐसे ही होता है, आगे वो उसके मूव करने से आगे मूव करता है. जब आप पैडल करते हो तो ये वाला व्हील मूव करता है, आपने देखा होगा. देखा है कि नहीं? आप साइकिल का बैक व्हील ऊपर करके देखना, साइकिल को थोड़ा उठा के पैडल करके देखना, कौन सा व्हील चलेगा उससे? बैक व्हील चलेगा ना. तो इसका मतलब ये बैक व्हील है जो अर्थ को फोर्स लगा रहा है बैकवर्ड डायरेक्शन, जिसकी वजह से साइकिल फॉरवर्ड जा रहा है. ठीक है, तो इसका मतलब बैक व्हील जो है वो फोर्स लगा रहा है, एक्शन फोर्स अर्थ पे, और अर्थ मेक्स इट मूव इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन बाय एक्सर्टिंग फ्रिक्शन. तो ये इसको हेल्प कर रहा है. फ्रिक्शन इस केस में मतलब फॉरवर्ड डायरेक्शन में है. तो ये आप मार्क कर लो, फॉरवर्ड व्हील पे फ्रिक्शन बैकवर्ड डायरेक्शन में है, बट बैकवर्ड व्हील पे, बैक व्हील पे फ्रिक्शन की डायरेक्शन ऑपोजिट हो. क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन लिखिए. हो गया ये? तो डायरेक्शन यू कैन मार्क ऑन बैक व्हील, द डायरेक्शन ऑफ फ्रिक्शन इज फॉरवर्ड, एंड ऑन फ्रंट व्हील डायरेक्शन ऑफ फ्रिक्शन विल बी बैकवर्ड. Now write the next question. Why are the tires of vehicles? Why are the tires of vehicle circular, not triangular or square? ये एक दिन डिस्कस किया था, चलो बताओ क्या आंसर आएगा. Yes. Yes. Because rolling friction we want to introduce. And rolling friction is always less than sliding friction. If the wheels are triangular shaped or square shaped, sliding friction will come into existence. And vehicles will find it very difficult to overcome the force of friction. Vehicles को हमने इतनी स्पीड पे लेके जाना है, वहां पे हम स्लाइडिंग फ्रिक्शन अफोर्ड नहीं कर सकते. उसको कम करने के कितने वेज एंड मीन्स हमें फाइंड आउट करने पड़ेंगे. तो दैट विल इंक्रीज द कॉस्ट ऑल्सो. तो अगर हम सर्कुलर व्हील्स लेते हैं तो रोलिंग फ्रिक्शन विल कम इन टू प्ले, एंड रोलिंग फ्रिक्शन इज ऑलवेज मच लेस देन स्लाइडिंग फ्रिक्शन. Rolling friction will always be much less than sliding friction. So that's the reason. Okay, clear? So for circular shape of wheels, the rolling friction will come into play. Rolling friction is always less than sliding friction. Next question likhiye. देखो, अ टेबल फैन इज केप्ट ऑन अ सेल बोट. सेल बोट होती है ना, जिसपे सेल लगी होती है, तो उसपे एक टेबल फैन पड़ा हुआ है. विल द बोट मूव? लिखो दोबारा से. अ टेबल फैन इज केप्ट ऑन अ सेल बोट. विल द बोट मूव इफ द एयर ऑफ फैन फॉल्स ऑन द सेल? Will the boat move if air of fan falls on the sail? तो फैन की जो एयर है अगर वो सेल पे पड़ रही है तो क्या ये सेल बोट मूव करेगी?
विल इट मूव? यस मूव करेगी. व्हाट डू यू से? विल द बोट मूव? व्हाट डू यू से? ये जो फैन है ये. यस करणवीर यू वांट टू टेल द आंसर? यस मैम. द बोट विल मूव एज द एयर विल अप्लाई प्रेशर ऑन द सेल. द बोट विल मूव. मूव? नो, बोट वॉन्ट मूव बिकॉज द फैन इज केप्ट ऑन द सेम बोट. तो ये जो फॉलिंग ऑफ फैन है और एयर ऑफ फैन ऑन द सेल एंड रिएक्शन ऑफ दिस, ये एक ही ऑब्जेक्ट पे हो रही है, एक ही बोट पे हो रही है. These two are the internal forces acting on the same object. So that's why motion will not take place. These are internal forces. Motion will take place if any external force is acting. बाहर से air पड़ेगी या फिर दो objects हों तभी motion होगी. तो यहाँ पे आप answer लिखोगे no, the boat will not move because falling of air on the sail is an internal force. Falling of air on the sail is an internal force. And internal forces don't produce motion on the same object. And internal forces don't produce motion in the same object. But now the situation of next is the second part likhiye. Now again there is a sailboat. There are two boats now. Fan has been kept in one boat and air of that fan is falling on sail of other boat. Will the boat move now? Ab ye situation hai. Ab likho, the table fan is kept in another boat. Table fan is kept in another boat and its air is falling on the sail of first boat. And its air is falling on the sail of first boat. Will the boat move now? Yes, it will move now. क्योंकि अब ये एक ऑब्जेक्ट है, एक ने एक्शन किया तो दूसरी रिएक्शन करेगी, उसकी वजह से अब वो बोट मूव करेगी. ठीक है, तो नाउ द एक्शन एंड रिएक्शन फोर्सेस आर एक्टिंग ऑन टू डिफरेंट ऑब्जेक्ट. नाउ द बोट विल मूव. नाउ द बोट विल मूव. तो देखो ये भी कितना इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और ये खुद सोच सकते थे आप, है ना. तो ऐसे कोई रियल लाइफ सिचुएशन सोच के क्वेश्चन बनाना, राइट. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन राइट डाउन. यू आर सिटिंग इनसाइड अ कार. यू आर ऐसे लिखो लॉक्ड इनसाइड अ कार. यू आर एक्सीडेंटली लॉक्ड इनसाइड अ कार. सपोज कोई बच्चा रह जाता है ना कभी अंदर, अंदर है और कार लॉक्ड है. विल द कार मूव इफ ही पुशेस the wall and interior of the car from inside. अंदर से धक्के लगा रहा है वो बहुत ज्यादा बाहर निकलने के लिए, क्या कार मूव करेगी? नहीं. अगेन द सेम सेम रिव्यू क्वेश्चन लिखो पहले. अ चाइल्ड इज लॉक्ड इन अ कार. विल द कार मूव इफ ही अप्लाइज इफ ही पुशेज द सीलिंग एंड वॉल्स ऑफ द कार फ्रॉम इन साइड. If he pushes the ceiling and walls of the car from inside, अंदर से धक्के जितने मर्जी मार लो कार नहीं मूव करेगी. बाहर से आप मारोगे तो कार मूव कर जाएगी. रेस्ट पे जो कार पड़ी है बाहर से धक्के लगाते तो मूव कर जाती, अंदर से जितना मर्जी कोशिश कर लो कार मूव नहीं करेगी. बिकॉज इन दिस केस पुशिंग ऑफ द कार फ्रॉम इन साइड दैट दीज आर इंटरनल फोर्सेज. इंटरनल फोर्सेज दे विल नॉट प्रोड्यूस मोशन. वो फोर्स लगाएगा कार पे, कार उस पे लगाएगी, वो खत्म हो जाएगा, वो उसको कैंसल आउट करता जाएगा. बिकॉज दीज फोर्सेस आर एक्टिंग ऑन सिंगल ऑब्जेक्ट, एक ही ऑब्जेक्ट. ठीक है, अब चाइल्ड इज द पार्ट ऑफ कार नाउ, तो उस सिस्टम को हम एक ही मानेंगे, वो एक ही ऑब्जेक्ट हो गई. तो वो उसको ऐसे आपस में वो कैंसिल कर देंगे, वो पेयर्स में कैंसल आउट होते.
ठीक है. सो दिस इज द रीजन बिहाइंड. सो दीज टाइप्स ऑफ कंसेप्चुअल क्वेश्चंस कैन बी देयर, राइट. तो ये भी एक रियल लाइफ सिचुएशन थी. लाइक इन दिस क्वेश्चन ऑल्सो ऑल्सो देयर इज अ रियल लाइफ सिचुएशन, है ना. और ये आपके सामने होता है, आप न्यूज़पेपर में पढ़ते हो कि चाइल्ड उसमें लॉक्ड रह गया. ऐसी कोई रियल लाइफ सिचुएशन लेके आप क्वेश्चन बनाओ, यू कैन डू इट, राइट. चलिए अब हम थोड़ा सा रिवीजन स्टार्ट करते हैं. पहले तो ऑल द थ्री लॉज देयर स्टेटमेंट शुड बी क्लियर टू यू, ठीक है. फर्स्ट लॉ, न्यूटन्स फर्स्ट लॉ किसको याद है? न्यूटन्स फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन किसको याद है? ऑल्सो कॉल्ड लॉ ऑफ इनर्शिया. कौन बताएगा स्टेटमेंट? मीनिंग ये था, बुक रेस्ट पे पड़ी है, रेस्ट पे ही रहेगी जब तक आप उसको छेड़ते नहीं हो, है ना. सो एवरी बॉडी इन दिस यूनिवर्स continues to be in its same state of rest or uniform motion unless acted upon by a net external unbalanced force. Yaad hai na ye? So this is the statement of Newton's first law of motion. Unless, jab tak hum force nahi lagate, us book ke upar force nahi lagate, book apne aap chal ke nahi jayegi. Book rest pe thi, raat ko aapne rakhi thi jahan, morning mein wahi padi hogi. This is simply Newton's first law of motion, कि अपने आप कुछ नहीं होता जब तक आप किसी चीज को डिस्टर्ब नहीं करते, अपने आप कुछ भी नहीं होता. Is that fine? तो statement लिखवाने की जरूरत नहीं है, वो लिखी हुई आपने. Just I repeat the statement. Every body in this universe continues to be in its state of rest or uniform motion unless acted upon by a net external unbalanced force. What do you mean by unbalanced force? Unbalanced force क्या होता है? Unbalanced, जो balance नहीं हो रहा. More than two or more than two forces are acting on any object, ठीक है. For example, Magan is standing here in the center, ठीक है. From one side Divya is pushing her, from other side Jasleen is pushing her, ठीक है. दोनों equal forces लगा रहे हैं, तो क्या Magan किसी direction में move करेगी? No. तो इसका मतलब ये जो दो फोर्सेस थे वो इक्वल एंड ऑपोजिट थे, उन्होंने एक दूसरे को कैंसल आउट कर दिया, तो ये बैलेंस्ड फोर्स है. व्हेन देयर रिजल्टेंट कम्स आउट टू बी जीरो, दीज आर बैलेंस्ड फोर्स, ठीक है. सो व्हेन टू और मोर देन टू फोर्सेस आर एक्टिंग ऑन अ सिस्टम एंड दे कैंसल आउट ईच अदर बीइंग इक्वल एंड ऑपोजिट एंड देयर रिजल्टेंट इज जीरो, देन वी से दैट द फोर्सेस आर बैलेंस्ड. बट अब क्या होता है कि एक साइड से पुष्टि भी आ जाती है. अब वो इधर अब दो जने हो गए, उधर एक जना हो गया, अब क्या वो मूव करेगी? यस. अब इस साइड पे ग्रेटर फोर्स लग रहा है, उस साइड पे स्मॉलर फोर्स लग रहा है, तो शी विल बी पुश्ड इन द डायरेक्शन ऑफ ग्रेटर फोर्स. तो अब वो मोशन हो जाएगी क्योंकि अनबैलेंस फोर्सेज आर एक्टिंग नाउ. सो वेन देर आर टू और मोर देन टू फोर्सेज एक्टिंग ऑन एनी ऑब्जेक्ट सच दैट दे आर नॉट बींग कैंसल्ड and their resultant is not zero, एक bigger है, एक smaller है, तब हम उनको बोलेंगे unbalanced force. तो यहाँ पे unbalanced forces ही होने चाहिए जो cancel out नहीं कर रहे हैं, ठीक है. यहाँ पे जो forces है वो unbalanced होने चाहिए, वो cancel out नहीं कर रहे हैं एक दूसरे. Is that okay? तो इसलिए motion हो सकती है. जब वो force लगेगा तो motion होगी ही होगी, book को move करना ही पड़ेगा. उस फोर्स का रिजल्टेंट जीरो नहीं है. हमने बुक के ऊपर टू फोर्सेस इस साइड से लगाए, वन इधर से लगाए, तो अगर हम उसको डिस्टर्ब कर रहे हैं तो उसको मूव करना ही पड़ेगा, ठीक है. गॉट दिस पॉइंट? कमिंग टू न्यूटन सेकंड लॉ, स्टेटमेंट बताइए. कल मैंने आपको वीडियो दिखाई थी, उसमें ये सारे लॉस थे. टेल मी व्हाट इज द स्टेटमेंट ऑफ न्यूटन सेकंड लॉ. मोमेंटम की थी ना इससे पहले हमने, so it is related to momentum. चलो बताओ कौन बताएगा? किसी को नहीं आती? एंड डायरेक्शन भी बतानी है. हाँ, एंड द चेंज टेक्स प्लेस इन द सेम डायरेक्शन. सो द रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम
देखो अगर आप सिर्फ चेंज ऑफ मोमेंटम बोल दोगे या सिर्फ मोमेंटम बोल दोगे गलत हो जाए, जितना लर्न किया वो भी खत्म हो जाए। रेट बहुत इंपॉर्टेंट है, टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। इफ यू रिमेंबर न्यूटन सेकेंड लॉ के सभी एग्जाम्पल में हम टाइम की बात करते हैं कि टाइम ऑफ इम्पैक्ट इंक्रीजेस, चेंज इन मोमेंटम बिकम स्मॉल। तो जब कोई चीज टाइम के साथ चेंज करती है उसको हम रेट बोलते हैं। व्हाट आर यू नोटिंग डाउन? यही वाले। सो द रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द फोर्स अप्लाइड एंड चेंज टेक्स प्लेस इन द डायरेक्शन ऑफ फोर्स। बहुत सिंपल मीनिंग इसका ये है कि एक बॉल है, आप उसके ऊपर फोर्स लगाओगे तो वो एक्सेलरेट हो जाएगी, उसमें एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हो जाएगी। बस सिंपल मतलब ये है, उसकी मोमेंटम टाइम के साथ चेंज होगी। मोमेंटम चेंज होगी मीन्स इट विल गेट एक्सेलरेट, राइट? सो सिंपल मीनिंग याद रखिए कि आपने बॉल को पुश किया, अनबैलेंस फोर्स लगाया और उसकी एक्सेलरेशन हो गई, वो एक्सेलरेट कर गई, राइट? सो द रेट ऑफ चेंज ऑफ मोमेंटम इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द फोर्स अप्लाइड एंड द चेंज टेक्स प्लेस इन द डायरेक्शन ऑफ फोर्स। दिस इज न्यूटन सेकेंड लॉ स्टेटमेंट। इज दैट फाइन? क्लियर है बच्चे? किसी को का डाउट सेकेंड लॉ तक? थर्ड लॉ, अभी हम स्टेटमेंट्स कर रहे हैं। थर्ड लॉ ऑफ मोशन की तो आती होगी, किसको आती है? हाँ, यस, और एंड फ्रॉम, ये स्टेटमेंट का पार्ट नहीं है, वो वैसे आप बता सकते हो। टू एवरी एक्शन देयर इज एन इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन। टू एवरी एक्शन देयर इज एन इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन, दिस इज अ स्टेटमेंट ऑफ न्यूटन्स थर्ड। इनमें से रियल लॉ कौन सा? सेकेंड। व्हाई इट इज रियल लॉ? यस, बिकॉज बोथ फर्स्ट एंड थर्ड लॉज कैन बी ऑब्टेन्ड फ्रॉम न्यूटन सेकेंड। इससे हम फर्स्ट लॉ भी ऑब्टेन कर सकते हैं, इससे हम थर्ड लॉ भी ऑब्टेन कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं वो हमने नहीं किया है, बट वी कैन डू, ठीक है? व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ न्यूटन्स फर्स्ट लॉ? इट गिव्स अस डेफिनेशन ऑफ फोर्स। व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ सेकेंड लॉ? इट गिव्स अस फॉर्मूला ऑफ फोर्स। विच फॉर्मूला ऑफ फोर्स? एफ इज इक्वल टू एम ए, या फिर F इज इक्वल टू एम ए होता है वी माइनस यू ओवर टी। तो F इज इक्वल टू एम ए और F इज इक्वल टू एम वी माइनस यू ओवर टी, ठीक है? सो दिस इज द इंपॉर्टेंस ऑफ न्यूटन सेकेंड लॉ, दैट इट गिव्स अस फॉर्मूला ऑफ फोर्स, ठीक है? इट गिव्स अस द फॉर्मूला ऑफ फोर्स। आई होप कि ये डेफिनेशन क्लियर हो जाएंगे आपको। अब नेक्स्ट टाइम हर एक बच्चे से मैंने डेफिनेशन सुननी।